हाल ही में दुनिया की सबसे तेज ट्रेन बना डाली है, जिसका नाम है CR450। ये ट्रेन टेस्ट रन में 450 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार पकड़ चुकी है और कमर्शियल ऑपरेशन में ये 400 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से दौड़ेगी। CR450 को पहले की ट्रेनों से 10% हल्का बनाया गया है। इसका एयर ड्रैग 22% कम है और इसमें ऊर्जा की बचत और शोर नियंत्रण जैसी नई टेक्नोलॉजी जोड़ी गई है। पहले चीन की शंघाई मैग्लेव ट्रेन 429 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलती थी, लेकिन अब CR450 ने उसे भी पीछे छोड़ दिया है। ये सिर्फ एक ट्रेन नहीं, बल्कि भविष्य की सवारी है, जो आने वाले कल को और तेज बनाएगी।